रसूल से मेरा राज है, तुझे कैसे पता चला? उमर बिन अब्दुल अजीज के जमाने में ना एक सैयद साहब कहते मेरी 4 बेटियां थी तो मुझे जरूरत थी, मेरी कोई मदद नहीं हो रही थी, मैं दुरूद शरीफ पढ़ते पढ़ते सो गया तो मुझे ख्वाब में महबूब पाक का दीदार नसीब हुआ। फरमाते मैंने इस्तगासा पेश किया कि हुजूर परेशान हूँ, बेटियों का बाप हूँ। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो उमर बिन अब्दुल अजीज के पास जा। उमर बिन अब्दुल अजीज वो बाकमाल शख्स है जो रोजाना 10 सिपारे कुरान पाक के पढ़ता है, 10,000 बार मुझ पर दुरूद व सलाम पढ़ता है। हम तो खैर सारे मसरूफ हैं, 10 लाइनें भी नहीं पढ़ सकते। बादशाह वक्त के बादशाह महबूब फरमाने लगे 2-4 दिन पहले ना उमर बिन अब्दुल अजीज ने 3000 दुरूद शरीफ कम पढ़ा है, उसे जाके कह 500 दिनार जुर्माना दे, वो 500 ले आ, तेरा काम बन जाएगा। जनाबे उमर बिन अब्दुल अजीज के पास वो सैयद साहब आए, कहते मैं समझा किसी दरवेश का नाम बताया है, लेकिन जब मैं उनके इलाके में आया मैंने पूछा उमर बिन अब्दुल अजीज कौन है, तो लोगों ने कहा वो तो हमारे हुक्मरान है। मैंने कहा बादशाह